दोस्तों, आप सब कैसे हैं? सोचती हूँ कि सब लोग सब सेफ़ है और अच्छे हैं। ये वीडियो में मैं खांसी के लिए जो बेस्ट होम रेमेडी है वो मैं बताने वाली हूँ। मैंने मेरे बहुत सारे दोस्तों को ये रेमेडी बताया तो उन लोगों को सबको फ़ायदा हो गया। जिनको फ्रीक्वेंटली खांसी का प्रॉब्लम हो जाता था, जिसको फ्रीक्वेंटली हर बार खांसी का या सर्दी का प्रॉब्लम हो जाता था, तो उन लोगों को मैंने ये सजेस्ट किया तो उन लोगों को बहुत फ़ायदा हो गया और उन लोगों को अच्छे रिज़ल्ट मिले। तो आप भी ये ट्राई कीजिए, इससे आपको ज़रूर अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। और ये दवाई आप लेने के टाइम ठंडा खाना या फ्रिज का खाना थोड़ा अवॉइड करेंगे तो अच्छा है। और हमेशा गरम गरम खाना सेहत के लिए भी अच्छा रहेगा। ये दवाई बच्चों के लिए भी आप चेक कर सकते हैं। जो बच्चों को खांसी सर्दी का प्रॉब्लम है तो उन लोगों को भी इसमें बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। आप लोगों ने बहुत सारी दवाएं भी ट्राई कर ली होंगी, अच्छे रिज़ल्ट नहीं मिले होंगे, तो आप एक बार ये भी ट्राई कर लीजिए तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा आपको। ख़ास करके जिसको सूखी खांसी है उनके लिए तो ये वीडियो बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। हम लोग खांसी के लिए बहुत कुछ दवाई कर लेते हैं, कभी हल्दी का दूध पीना, कभी नींबू और हनी मिक्स करके पी लेते हैं, और कभी कभी कुछ दवाइयाँ हम लोग कर लेते हैं, लेकिन उसका फ़ायदा कभी भी हम लोगों को 100% नहीं मिलता है। ये वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि बेस्ट रेमेडी आपको बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है। मुझे भी थोड़े लंबा समय से ऐसे कुछ ड्राई खांसी जैसी होता था कभी कभी, तो मैंने ये रेमेडी ट्राई किया तो मुझे बहुत फ़ायदा हो गया। इसके लिए मैं ये आप लोगों से भी शेयर कर रही हूँ। रेमेडी ये है कि आप सोने से पहले अच्छे से आपका मुंह धो लें, ब्रश करें, फिर उसके बाद दो दो इलायची, जो इंग्लिश में हम लोग कार्डमम बोलते हैं, तो उसको लेके आप लोग खा लें। ओके, अच्छे से चबा के खाना पड़ेगा। स्किन के साथ भी खा सकते हैं या स्किन निकाल के भी उसको खा सकते हैं आप। फिर उसके बाद एक गिलास गरम, जितना गरम होता है उतना गरम पानी लेके आप पी लीजिए। और ये आप थोड़ा लंबा टाइम तक करना पड़ेगा, तो इसका रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। दूसरा कोई भी दवाई की ज़रूरत ही नहीं है अगर आप ये रेमेडी ट्राई करेंगे तो। और आपका कंडीशन सीवियर है, इट्स ऑलवेज बेटर टू कंसल्ट डॉक्टर। आप डॉक्टर के पास जाएं अगर आपका कंडीशन सीवियर है। लेकिन ये जिसको लंबे समय से खांसी का तकलीफ़ है